आंचलिक पाणीपाग विभाग मिलुवा सूचना अनुसार 23 लघुचाप 25 नहीं पारे अवपात रूप। आज पश्चिम और दक्षिण ओडिशा रे अधिक वर्षा आशंका। खबरटी जानवा पूर्व आपन जदि आम चैनल को प्रथम थर कर आसी चैनल को सब्सक्राइब करने सह वीडियो को बहुमात्रा शेयर करने को जमार भी भूलु ना। राज्य में पुणी एक लघुचाप सृष्टि हो पारे। आसंता 21 तारिख में उत्तर बंगोपसागर में एक घूर्णबलय सृष्टि संभावना अच्छी। 23 तारिख में पश्चिमबंग संलग्न उत्तर बंगोपसागर में लघुचाप सृष्टि हेब बोली वरिष्ठ कृषि पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेंद्रनाथ पशुपालक पूर्वानुमान करिसेंति। पश्चिमबंग संलग्न उत्तर बंगोपसागर में लघुचाप सृष्टि पर सही स्थान में 3 दिन जाए रहिबो। 26 तारिख स्थल भाग को जीव। वर्तमान जो लघुचाप सक्रिय अच्छी से हेबाकु थिबा लघुचाप दानबाद पाटना प्रयाग और ग्वालियर दे दिल्ली आड़ को जाइबार। यही लघुचाप आसंता 24 से स्पष्ट चिन्हित लघुचाप रूप नेब। 25 तारिख सुधा यह अवपातर रूप नहीं पारे बोली पशुपालक कहते। संभाव्य लघुचाप प्रभाव में 22 तारिख अपराह्न 25 तारिख जाए राज्यर अधिकांश स्थान में वर्षा हेब। 24 और 25 तारिख में अनेक स्थान में मध्यम धरणर वर्षा हो पारे। सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, संबलपुर, बलांगीर, बौद्ध, मेनपुर और फुलबाणी रे किछि स्थान में भारी वर्षा हो पारे। 19, 20, 23 और 24 तारिख में राज्य में बिजुली और घड़घड़ीर संभावना अधिक बोली से आकलन करिसेंति। सृष्टि होइथिबा लघुचाप उत्तर मध्य प्रदेश उपरे रहिथिला। उत्तर बंगोपसागर जाए मौसुमी ट्रफ लंबीथिला। ट्रफ प्रभाव में 19 और 20 तारिख में राज्यर विभिन्न स्थान में स्वल्परू मध्यम परिमाण वर्षा हो पारे। अभ्यंतरीण अंचल में स्वल्परू मध्यम वर्षा सहित घड़घड़ी भी हेब बोली पूर्वानुमान कहूछि। भारतीय पाणीपाग विभाग मध्य आगक लघुचाप नहीं पूर्वानुमान करिछि। 24 तारिख बेलू आउ एक लघुचाप सृष्टि हो पारे बोली कहुआ जाइछि। 19 तारिख रु 24 तारिख जाए किसी स्थान में प्रबल वर्षा हो पारे। 19 तारिख में मयूरभंज, केन्दुझर, देवगढ़, अनुगुल, संबलपुर, बौद्ध, कंधमाल, कलाहांडी, सोनपुर, रायगड़ा, कोरापुट और गजपतिर किसी स्थान में भारी वर्षा हो पारे। अभ्यंतरीण ओडिशा और दक्षिण ओडिशार विभिन्न स्थान में घड़घड़ी सह वर्षा संभावना अच्छी। 20 तारिख रायगड़ा, कोरापुट, मयूरभंज, केन्दुझर, सुंदरगढ़ और गजपतिर किसी स्थान में प्रबल वर्षा सह 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिपारे। 21 कोरापुट, रायगड़ा, गजपति, गंजाम, कलाहांडी और कंधमाल प्रबल वर्षा संभावना अच्छी। 22 मयूरभंज, केन्दुझर, सोनपुर, बौद्ध, बलांगीर, कलाहांडी, कंधमाल, गजपति और रायगड़ा किसी स्थान में प्रबल वर्षा हेब बोली पाणीपाग विभाग आकलन करिछि। एपर लेटेस्ट खबर जानवा पई पाखर थिबा बेल आइकन को ऑन करी नोटिफिकेशन को ऑन करंतु, जहाद्वारा सर्वप्रथम एपर लेटेस्ट खबर पाई परिबे।